हाय दोस्त, हमारे वीडियो में आप लोग के स्वागत है। और हम ठीक है, आप लोग भी ठीक होगा तो बताइए कैसी है। और इस मुर्दे पर आज बात करने आए हैं। ये एक मतलब देखिए, ये का अपने आप के क्या समझ रहे हैं, अपने आप के तुम क्या समझ रहे हैं रे। अपने आप के समझते हम बहुत अच्छे हैं, लेकिन 10 आदमी 10 लोग कहते हैं ये हम बहुत अच्छा है ना, तब अच्छा रहते हैं। लेकिन तो अपने आप के अच्छा समझते हैं, समझे। और मतलब दूसरा क्या आते, उल्टा सीधा बोलने आते, कमेंट करने आते। तो हम सभी के नहीं बोल रहे थे। ये जो है, जो दूसरा के आगे कमेंट में मतलब हगने लगते हैं, दूसरा के आगे कमेंट हगने लगते वीडियो में आकर। तो तुम अपने आप की क्या समझ रहे हैं। तुम्हारे ये मतलब बोलने से करने से कुछ नहीं होगा। मेरे सारे यूट्यूब फैमिली मेरे साथ में है, जितना मेरे देखने वाले हैं और चाहने वाले हैं, तो वो मेरे साथ में है। तुम्हारे करने से क्या होगा है। लेकिन हम फालतू के मतलब वीडियो नहीं बना रहे। चलो कोई बात नहीं है। आज बहुत दिन पर आज वीडियो शूट कर रहे हैं, तो आप मतलब उसको लास्ट में उसको नाम उसको फ़ोटो भी लगा देंगे। देखिएगा जो मतलब ये क्या है। अगर फ़ोटो नहीं लेंगे तो कोई बात नहीं, पहली बार बना रहे हैं। तो अगर देखेंगे मेरे वीडियो तो अपने आप के सुधर जाओ, समझे। अपने आप के सुधर जाओ। अपने आप ही करते तो वो बहुत अच्छा लगते। अपना पहले झांक कर देख, जे अपना माँ बहन कैसी है, अपने बहू बेटी कैसी है। हमको बोलने के ढंग नहीं है, तुम्हारे बोलने के ढंग है। हम्म? हमारे तो यही शौक है जब हम वीडियो बनाते हैं। लेकिन तुम भी बना कर देखो। शौक है तो तू भी बना कर देख। कब बहू बेटी के बनाने के लिए, कब बोल माँ बहन के बोल बनाने के लिए। लेकिन दूसरा के वीडियो में आकर और देख कर उल्टा सीधा मत बोल। इसको वीडियो क्या, तुम्हारे बोलने से कुछ नहीं होगा। मेरे चाहने वाला 1300 क्राइजर है, तो मेरे अंश के कम नहीं होगा, समझे। तो तू बोलते रहो। कुत्ता जो बोलते हैं, कुत्ता बोलते रहते हैं और जो सुनने वाला सुनते रहते, तो तुम कुत्ता है। कुत्ता है, बोलते रहो और हम सुनते रहते हैं। अगर तुम्हारे पीछे हम दौड़ेंगे ना तो दौड़ते रह जाएंगे, समझे। अगर मेरी वीडियो अच्छी ना लग रही है तो तुम मत देख। लेकिन उल्टा सीधा आकर बीच में हग मत, समझे। पहले बार आज समझा दे रहे हैं। तुम्हारे अच्छा ना लग रहा है ना देख। तुम्हारे बहू बेटी से हम खराब है। तो अपना पहले माँ बहन के झांक कर देख ले, बहू बेटी के झांक कर देख ले, तब बोले। बोलने के ढंग नहीं, तुम्हारे बहुत बोलने के ढंग है। अपने आप के कहते हैं बहुत अच्छा है। बोलने के तुम्हारे ढंग है, तुम्हारे बहू बेटी के बोलने के ढंग है, तुम्हारे माँ बहन के बोलने के ढंग है। हमारे तो नहीं है बोलने के ढंग, लेकिन तुम्हारे तो खुद नहीं बोलने के ढंग। तुम्हारे तो खुद ना बोलने के ढंग है, चलने के ढंग ना है। और मतलब दूसरा के आते बोलने। आज के बाद दोबारा कबो बोलिए ना है। तू कोनो ना बोलते तो हमको को नहीं पता है, सब पता है, समझे। लेकिन आज मेरे अगर नहीं लगेगा अच्छा तो मेरे वीडियो को मत देख, समझे। लेकिन उल्टा सुल्टा फालतू बात मत बोल, न तो मेरे से बुरा कोई ना होगा। हम समझा दे रहे, मेरे से बुरा कोई नहीं होगा। अपने आप के तू बढ़िया न समझ, अपने आप के अच्छा न समझ। पहले अपने बहू बेटी के झांक कर दे, अपने माँ बहन के झांक कर देख, तब दूसरा के ये नहीं रखे। तुम्हारे माँ बहन से, तुम्हारे बहू से, बीवी से, सबसे अच्छा बोल रही है और अच्छा चल रही है। वीडियो बनाने में क्या है, चोरी छिनारी में गलत है, वीडियो बनाने में कोई गलत नहीं है, समझे। इज्जत से वीडियो बनाते हैं, गलत नहीं मतलब
बनाते, इज्जत से बनाते हैं। चलिए लंबी वीडियो हो रही भाई, रखते इतने पर से।